Guys, I'm Murli Kothari. Today I tell you about the mode version of Zombie Highway 2. So let's get started. इस मोड में मेनली अनलिमिटेड कॉइन्स, अनलिमिटेड गोल्ड और अनलिमिटेड नाइट्रो, अनलिमिटेड एमो सब कुछ है। और तो अनलिमिटेड मनी है तो उससे हम कोई सी भी कार वेपन खरीद सकते हैं। अब जैसे कि मैं आपको इधर शो करके बता देता हूँ। वेपन्स में आते हैं इधर, वैसे मैंने सारे खरीद रखे हैं तो मेरे लिए अब खरीदने के लिए कुछ बचा नहीं है। बट कार्स भी मैंने सारी ले ली है। ये देखिए सारी, जैसा कि इधर दिख ही रहा है, सारी अनलिमिटेड मोड्स है। अब हम प्ले करके बता देते हैं। और इस मोड में ज़्यादा नहीं है। बूस्ट अनलिमिटेड है। ये सिर्फ 14 कर रहा है, बट 0 के बाद ये अनलिमिटेड हो जाएगा। ये देखिए, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। और एमो भी अनलिमिटेड है, एमो चलती रहेगी। यहाँ से हम वेपन चेंज कर लेते हैं। ये भी अनलिमिटेड है। ये और अगर हम आउट भी हो जाते हैं, फर्स्ट वाली फ्री होगी। उसके बाद हम, ये देखिए, जैसे कि मेरा अभी नाइट्रो ख़त्म होने वाला है। ये देखिए, अब मैं आपको, ये देखिए नाइट्रो अनलिमिटेड है हमारे पास। देखिए 0 के बाद भी ये चल रहा है। और अब मैं आउट होके दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे हम आउट हो जाते हैं। ये, और हम पे करते रहेंगे। ऐसे ही आगे पे करते रहेंगे जब तक हमारी खेलने की इच्छा है, और अपना हाई स्कोर बढ़ा सकते हैं। और अगर आप, और मैंने इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक डाल दिया, आप वहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। So thanks for watching my video, and don't forget to subscribe my channel and give thumbs up to my video.